बेबी को फीड के बाद बिना बर्प करवाए सुला देते हो। ये एक कॉमन गलती है। इससे क्या होता है, बेबी दूध उगल सकता है, गैस और पेट दर्द हो सकता है, बेबी बार बार उठता है और प्रॉपरली सो नहीं पाता, और कभी-कभी चोकिंग का रिस्क भी हो सकता है। इसलिए क्या करें, फीड के बाद बेबी को शोल्डर पर रखो और 10-15 मिनट जेंटली बर्प करवाओ। एक इंपॉर्टेंट टिप, हर फीड के बाद बर्पिंग जरूर कराएं, चाहे बेबी सो ही क्यों न गया हो। अगर बेबी सोते सोते वॉमिटिंग करे और सांस रुकने लगे तो तुरंत डॉक्टर के पास जाओ। हेल्दी बेबी इक्वल्स हैप्पी पेरेंट्स। सब्सक्राइब और लाइक करो ऐसे और यूजफुल टिप्स के लिए।